हेलो दोस्तों, अभी मैं सेक्टर 16 फरीदाबाद में हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ कितनी तेज बारिश हो रही है। बारिश के कारण मैं यहाँ रुका हुआ हूँ। अगर अभी मैं इधर से निकला तो बारिश में मैं भीग जाऊँगा। तो जैसे ही बारिश बंद होगी तब मैं ऑटो बैठ कर घर चला जाऊँगा। गाइस, क्या आपके उधर भी बारिश हो रही है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।